हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं सुप्रिया और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर हाजिर हूं एक नई रेसिपी के साथ। तो चलिए देखते हैं क्या है आज की रेसिपी। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही गुणकारी और असरदार काढ़े की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं, जो कि एक इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करेगा। और अगर आप सर्दी, खांसी, फ्लू या वायरल इन्फेक्शन, कफ, कोल्ड से परेशान हैं तो ये उन्हें ठीक करने में बहुत मददगार साबित होगा। साथ ही साथ क्योंकि ये हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएगा, इसलिए जल्दी से हम इन बीमारियों के चपेट में नहीं आ पाएंगे। क्योंकि जब हमारे बॉडी की इम्यूनिटी जो होती है वो स्ट्रॉन्ग नहीं होती, तभी हम किसी भी बीमारी की चपेट में बहुत जल्दी आ जाते हैं। तो ये काढ़ा बहुत असरदार है हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में, और अगर आप सर्दी खांसी से परेशान हैं तो उसे ठीक करने में। तो चलिए देख लेते हैं इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए मैंने लिया 1 इंच जिंजर या अदरक, 1 ग्रीन कार्डमम यानी कि इलायची, 4 से 5 काली मिर्च या ब्लैक पेपर, हाफ पीपली या लॉन्ग पेपर, 3 से 4 लौंग या क्लूव, 1 इंच दालचीनी या सिनेमन, और 2 चम्मच तुलसी के पत्ते हैं या बेसिल लीफ, और 1/4 टीस्पून यानी कि 1/4 चम्मच हल्दी या टर्मरिक पाउडर। यहाँ पर मैंने उन्हीं इंग्रेडिएंट्स का यूज किया जो बहुत आसानी से हमें मिल जाते हैं, ये हमारे किचन में अवेलेबल होते हैं। अब इन सारे सामग्री को हम एक ओखली में दरदरा कूट लेंगे। हल्दी को छोड़ करके बाकी सारी सामग्री को हमें कूट लेना है, और इसमें हम तुलसी भी डाल देंगे, इसे भी हम दरदरा क्रश कर लेंगे या कूट लेंगे। तो ये देखिए, ये तैयार हो चुका है। अब गैस पर मैंने पानी को उबलने रखा है, और ये 2 कप पानी है। फ्लेम को मैंने मीडियम हाई रखा है, और पानी में पहले हमें एक उबाल आ जाने देंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, और पास ही बने बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें, जिससे मेरे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहेंगे। तो ये देखिए, पानी में उबाल आ चुका है। अब हमने जो कूट करके सामग्री रखी थी वो सारी सामग्री हम इसमें डाल देंगे, और इसे धीमी से मध्यम आंच पर हमें उबालना है। तो इसे हम अभी उबलने देंगे। काढ़े को काढ़ा इसीलिए बोला जाता है क्योंकि इसे बहुत खौलाया या कढ़ाया जाता है। जितना ज्यादा काढ़ा खौलेगा या इसमें यूज की हुई सामग्री पानी के साथ जितनी ज्यादा उबलेंगी, उतना ही असरदार हमारा काढ़ा होगा। तो अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, और इसे हमें अब तब तक खौलाना है जब तक कि इसकी जो क्वांटिटी है वो लगभग आधी नहीं हो जाती है, तब तक इसे हमें खौलाना है। तो हमारा काढ़ा बनकर के तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम इसे एक छन्नी की मदद से छान लेंगे, और इसे हम जैसे हम चाय पीते हैं गरम गरम, उसी तरह से पीना है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, हल्का सा तीखा। अगर आपको टेस्ट नहीं अच्छा लग रहा है तो आप इसमें शहद या गुड़ डाल सकते हैं। इसे आपको रात को लेना है सोने से पहले। इसे लेने के बाद पानी नहीं पीना है। दिन में आप 2 से 3 बार इसे ले सकते हैं। ड्राई कफ और कोल्ड के लिए मैंने एक और रेमेडी शेयर की हुई है, उसे भी आप मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें, इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी करें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें, जिससे मेरे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।